एक बार चन्दा मामा का भी गणेजी से पंगा हो गया था रात का समय था चारों तरफ बरफीली पाहाड़ीयों पर चान्दी बिक्रे होए थी चलो चन्दी चलो रhouपी बिक्रों आपर का स्वाण अदोक अंदी अधियरा मुर्ख मुशक गिरा क्यों दिया मैं क्या करूं यह सर पचानक मार्ग में आ गया शमा करें प्रभू शमा करें मैं जरा जल्दी में था मेरे सारे लड्डू गिरा दिये अच्छा अब तू ही इनको संभाल के रख़ाई अब कहां भागेगा हाँ अधिना प्रभू मोटे गणपती पिलपिले लड़ू लेकर गिर पड़े मेरा मजाग उड़ाता है दुष्टु चंद्रमा जा तेरे चेहरे की चमक जिस पर तू इतना गर्व करता है नश्थ हो जाएगी प्रभू तु अपनी चांदी नहीं भीखेर सकेगा जो भी तुझे देखेगा उसे भी कलंग लग जाएगा नहीं नहीं क्षमा करें प्रभू मैंने दुर्भावना से कुछ नहीं कहां मैं तो सहज मखौल कर रहा था मुझे क्षमा करें ये काला मू लेकर मैं कैसे जीऊंगा कि आपका हरिदय विशाल है मैं आपकी शरण में हूँ भगवान मेरी चमक मुझे वापस लोटा दीजिए मुझे क्षमा कीजिए प्रभू क्षमा कीजिए क्षमा करें प्रभू क्षमा करें कि अधिर आप अधिर आप स्वेम देवता हैं किसी की शारेलिक कमजोरियों पर मजाक उड़ाना आपको शोबा नहीं देता आप सत्य कह रहे हैं श्री गर्णेश भविश्य में मैं कभी ऐसी भूल नहीं करूंगा मुझे एक शमा करें जी हाँ प्रभू चांद की चांदी नहीं रहेगी तो रातरी का क्या आनंद क्षमा प्रभू चंद्रदेव मैं आपको दिया हुआ श्राब पूरी तरह वापस तो नहीं ले सकता परन्तु ये वर्दान देता हूँ कि आपके चेहरे की चमक धीरे धीरे जाएगी और धीरे धीरे वापस लटाएगी स्विष्टी के लोग आपकी चांदी से वंचित नहीं होंगी धन्यवाद बहुत बहुत धन्यवाद